हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हैं? आपके इस वीडियो में स्वागत है। तो आप चाहे इंस्टाग्राम, चाहे फेसबुक, चाहे आप यूट्यूब, कहाँ पे आप मीम्स वीडियो बनाते हो, कॉमेडी वीडियो बनाते हो, कोई फनी वीडियो बनाते हो, कोई प्रैंक वीडियो बनाते हो, तो वहाँ पे जो कॉमेडी वाला जो साउंड इफेक्ट है, जो फनी वाला साउंड इफेक्ट आप यूज करते हैं, बहुत लोग तो आप सुना ही होगा। तो आप क्या करते हैं, गूगल में सर्च करते हैं, एक साथ आपको नहीं, इतने सारे साउंड इफेक्ट आपको नहीं मिलता है। तो भाई मेरे पास अभी 60 प्लस साउंड इफेक्ट है, मैं अभी आपको शेयर कर दूंगा। लेकिन आपको कैसे मिलेगा? तो भाई इस वीडियो को फुल देखना, क्योंकि इस जो पैक है ना, इस पैक का जो मैं अभी जिप फाइल करके मेरा वीडियो का जो जिप फाइल बना के मेरा वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे डाल दिया। अब वहाँ पे जाकर इसको अनजिप करना पड़ेगा, लेकिन आपको वीडियो को फुल देखना, क्योंकि यहाँ पे मैंने पासवर्ड सेट कर दिया। तो भाई एक फनी इफेक्ट लूप है, बहुत अच्छा तो होगा। प्लीज इस वीडियो को तो आप लाइक भी कर दो, इस चैनल को शेयर कर दो और कमेंट भी कर दो। तो चलो भाई एक एक करके मैं अभी प्ले करता हूँ, तो कैसा साउंड इफेक्ट होता है अभी मैं भी सुन लेता हूँ। तो चलो भाई वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो भाई मैं अभी तक मेरा मोबाइल में आया हूँ, तो मेरा जो मेमोरी कार्ड में फोल्डर है, फोल्डर में बहुत साउंड इफेक्ट मौजूद है। तो थोड़ा सा प्ले कर देता हूँ, तो आप लोग भी सुन सको। तो ये भी एक साउंड इफेक्ट होता है, तो भाई बहुत अच्छा वाला साउंड इफेक्ट है। अब आपका प्रैंक वीडियो में यूज करते हो, ये लाफिंग वाला है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा अभी प्ले कर देता हूँ, लेकिन पूरा के पूरा प्ले करेंगे तो ज़्यादा आपका भी टाइम वेस्ट होगा। तो अभी थोड़ा सा अभी मैं प्ले कर देता हूँ। तो ये भी एक साउंड इफेक्ट है। तो ये भी है एक साउंड इफेक्ट, तो अच्छा है। तो भाई उम्मीद करता हूँ प्लीज़ भाई, या मेरा जो वीडियो है ना, आपको जो फ्रेंड को शेयर कर दो, क्योंकि कोई आपको फ्रेंड का भी ज़रूरत होता है साउंड इफेक्ट का, वो नहीं आसानी से मिल रहा है, तो आप शेयर भी कर दो। ये भी एक साउंड इफेक्ट होता है। और थोड़ा सा और भी प्ले कर देता हूँ। तो ये भी एक साउंड इफेक्ट, बहुत अच्छा वाला साउंड इफेक्ट होता है। और भाई मेरे वीडियो यूट्यूब चैनल पे जो प्लेलिस्ट है, आप प्लेलिस्ट में जाके वहाँ पे चेक कर सकते हो। वहाँ पे साउंड इफेक्ट का और भी दो तीन वीडियो मैंने वहाँ पे अपलोड कर दिया, वहाँ पे आप जाके भी डाउनलोड भी कर सकते हैं। लेकिन फिर आपको वीडियो फुल देखना है, क्योंकि वीडियो फुल देखोगे तो आपका जो अनजिप करने का जो पासवर्ड वीडियो पे आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो आपको ध्यान से वीडियो देखना। तो ये भी एक साउंड इफेक्ट होता है, तो आप बहुत सारे लोग यूज भी कर सकते हैं और करते भी है। ये भी एक साउंड इफेक्ट है। तो चलो भाई, तब तक मिलते हैं नया के वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए बाय।